all love Kashmir. Welcome to Kashmir. I love Kashmir. I love Kashmir. इस वक्त हम श्रीनगर से करीब 60 किलोमीटर की दूरी पर शुमाल की तरफ वाक़ा नारानाग, जो आदित्य देवी ने 724 हिजरी में बनाया है। कहा जा रहा है कि ये पांडवों ने तामीर किया है, और जब वादी में पूरा पानी भरा हुआ था तो यहाँ एक यूनिवर्सिटी हुआ करती थी। माहिरीन का ये भी मानना है कि यहाँ एक मंदिर और इसके साथ में जो ये दूर दूर एरिया नज़र आता है, यहाँ लोग उस वक्त पढ़ते थे। और यहाँ से अब आज के दौर में ट्रैकिंग शुरू होती है, और यहाँ से फिर गंगबल का आगे रास्ता जाता है, और आगे दुमेल और उसके बाद सोनामर्ग भी यहाँ से पहुँच जाते हैं। Hello, how are you? I'm fine, thank you. Yeah. How are you? Where from you? We're from Germany. What's the good name? Jannis Rottmann. How do you feel in this place? It's absolutely beautiful. You can see the landscapes, the mountains, the river, very clear water. I love it. It's beautiful. What is the message for your people abroad this country? I think it's for our people. It's quite fascinating because it's very exotic, and the mountains with the Himalayas and the region is not. It's not that long ago that we couldn't go here, so this is why this is a great place to visit. Thank you for talking Asian way. Thank you. You're welcome. आजकल बहुत सारे टूरिस्ट यहाँ आते हैं, खासकर सरकार ने इसकी तरफ खुसूसी तवज्जो दी है, और लोग इस जगह को बहुत पसंद करते हैं। मेरा नाम मोहम्मद खालिद है सर। और खालिद भाई, कितना काम चलता है आपका आज जो सीज़न चल रहा है, टूरिस्ट सीज़न? टूरिस्ट सीज़न चल रहा है सर, काफ़ी कम काम चल रहा है, तो सीज़न में कम लोग आ रहे हैं, कमाई उतनी नहीं हो रही है, तो थोड़ा बहुत गुजारा हो जाता है सर। तो काफ़ी खूबसूरत जगह है, नेचुरल जगह है, अच्छी जगह है, तो टूरिस्ट लोग कम आ रहे हैं। आज जो सीज़न चल रहा है, जो कमाई आपकी हो रही है, उससे आप खुश हैं? हम बिल्कुल खुश हैं, शुक्र अल्लाह का, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी कमाई हो रही है। क्या करते हैं आप उम्मीद, अगर हालात इसी तरह रहे और टूरिस्ट ज़्यादा से ज़्यादा आए, तो आपको क्या लग रहा है कि क्या फ़ायदा पहुँचेगा? तो बहुत अच्छा फ़ायदा होगा सर, तो काफ़ी कमाई हो जाएगी हमारी। तो ऐसे हालात रहे, टूरिस्ट आने स्टार्ट हो गए। कितने लोग होंगे जो यहाँ घोड़े का काम करते हैं, घोड़े बच्चों को या सवारियों को आगे ले जाते हैं यहाँ से? 200 से ऊपर है सर, यहाँ से गंगबल तक, गंगबल ग्रेट लेक तक, गंगबल तक और नारानाग, दुमेल वैली। Gentlemen, what's your good name? Oh, my full name is Lee Kok Liang. Where from you? I'm from Singapore. How do you feel in Kashmir, like these places, the natural beauty of Kashmir? Wow, I can only say Kashmir is the best paradise in India. So it's very beautiful and it's astounding. So the moment when we come over to Kashmir, really we are amazed by the mountains, the air, the people, the culture. Especially we are visiting the ruins right now. We are really impressed. मेरा नाम है शाहनवाज चौधरी और मैं डिस्ट्रिक्ट जोरी कोटरंका से आया हूँ। नहीं सर, इससे पहले भी मैं काफ़ी बार आया हूँ, फैमिली पहली बार आई है मेरी। सर बहुत अच्छा लग रहा है सर, ये बहुत पुराने मोनूमेंट्स हैं। ये कहा जाता है कि पांडव ने बनाए थे, 5 पांडव ने, तो बड़ा खूबसूरत इलाका है सर ये। मैं तो कहता हूँ यहाँ सबको आना चाहिए, बहुत अच्छा इलाका है सर देखने के लिए। मैं तो यहाँ पर बहुत मर्तबा आया हूँ, फैमिली को मैं पहली बार लाया हूँ यहाँ पर मैं। तो बहुत अच्छे मोनूमेंट्स हैं यहाँ पर, ये 5 पांडव के यहाँ कहते हैं इन्होंने, इनके मोनूमेंट्स हैं ये। तो काफ़ी खूबसूरत इलाका है सर ये, ऊंचे ऊंचे पहाड़, तो बहुत ही सर यहाँ पर सुकून है, यहाँ पर बहुत ही मज़ा है यहाँ पर। मैं तो कहता हूँ कि हर इंसान को यहाँ पर आना चाहिए, देखना चाहिए यहाँ पर आके कि कहाँ से मतलब इन्होंने ये जो पांडव ने बनाए हैं ये मोनूमेंट्स, इनको आके देखना चाहिए, ठंडी हवाएं लेनी चाहिए। रशीद राहिल, शौकत साहिल के साथ वांगत।